लॉकडाउन में देर से सोने की एक आदत सी हो गई है, लेकिन कल रात थोड़ा ज़्यादा लेट हो गया। उसके पीछे भी एक अलग वजह है, वो भी बता दूंगा। लेकिन आधा दिन गुजरने के बाद उठना और अम्मी को फेस करना खैर, लेकिन अभी ज़रा हाथ मुँह धोने और ब्रश करना। तुम लोगों को एक बात बताऊँ, जिस दिन मैं ब्रश नहीं करूँगा मुझे ऐसा लगता है कि मेरी सुबह ही नहीं है। मतलब मैं अजीब हालत हो रही होती है। सोच ही रहा था कि चाय गर्म कर लेता हूँ, पर अम्मी ने ताज़ा चाय बना दी माशाल्लाह, वो भी बगैर दलील की है। मतलब ना, हाँ वो भी। ऐसे इस नए चक्कर का भी जवाब नहीं, जितना अच्छा है उतना ही ज़्यादा शॉर्ट रहता है। खैर, अभी ज़रा मूवी देख रहा हूँ भाई के लैपटॉप में, ताकि बाद में आराम से देख सकूँ। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरे बाल ज़्यादा बुरे नहीं लग रहे हैं, तो इसलिए मैं कैप पहनना ज़रूरी समझता हूँ। वैसे मैं सोच रहा था कि बाहर से होकर आ जाता हूँ, लेकिन इस चिलचिलाती गर्मी ने मेरे इलाजों को मसमार कर दिया। है घर में बैठे बैठे बस यही एक ख्याल आता है कि सब पहले जैसा हो जाए और कब इस अज़ाब से निजात मिलेगी। लेकिन हम इंसान भी कितने नाशुक्र हैं। जब सब ठीक था तो कुछ ऐसे हालात की दुआ करते थे, और अब इससे निजात चाहते हैं, जो कि ज़रूरी है। क्योंकि मैं थोड़ी सी बात को लंबी कर दूँ, क्योंकि सोचने के सर्कमस्टेंसेस डिफरेंट होते हैं। वो सूरत हाल कुछ डिफरेंट थी कि जब हम सोचते थे, लेकिन शायद हमें अंदाज़ा है कि जो पहले हालात थे, जो कि नॉर्मल भी थे, वो ज़्यादा अच्छे थे। हो सकता है लोग इस बात से मेरी मुताबिक ना हो, लेकिन जो मुझे लगता है वो मैंने शेयर किया। कहानी मेरी मैं बस तेरा जिक्र है, सहराओं में जैसे बारिशें, ऐसा ही दिल है। अबे यार, इतने दिनों से सोच रहा हूँ और हर बार 5 बजे के बाद ही ख्याल आता है कि मुझे वो जो फ्राई करने वाली जो पापड़ होती है वो लेंगे। पर इस रश को देखकर लग नहीं रहा था कि ऐसा कोई वायरस फैला हुआ है। खैर, सबसे बचता बचाता मैं अपना काम तो कर ही आया अल्हम्दुलिल्लाह से, और किसी को टच भी नहीं किया। खैर, और हाँ, रात को मैं इसलिए लेट सोया था क्योंकि मैं फ़ोटोज़ एडिट कर रहा था और काफ़ी दिनों के बाद अपना ये काम वापस शुरू किया, तो इसलिए थोड़ा ज़्यादा ओवर टाइम लगा दिया। और फिर उसके बाद दोस्तों से एक छोटी सी मीटिंग, ताकि थोड़ा सा दिल बहलाया जाए। मुझे पता है कि सूरत हाल ऐसी नहीं है, लेकिन हमने एहतियात रखी। उम्मीद है आपको ये अंदाज़ अच्छा लगा हो। मैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में मिलूँगा, और यार सब्सक्राइब करो यार, 1K कंप्लीट करा दो प्लीज़। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। ना तू है मेरे आस पास,